भाभी ने तो कपड़े प्रेस करने को कहा ही ते ते फोन लेके उत्ते चढ़ गई जाके इनू ते कोई काम दी परवाह ही है नहीं है लगी हीड़ा सारा सामान फूक देन नहीं तैनू किसी ने अकल नहीं सिखाई भी प्रेस बंद करके चाहिदा पर तैनू किथे समझिया तेरा ते ध्यान रहिंदा बस पिछे वल संदीप प्रेस ला के ते चल गई उत्ते पेकियां दा फोन सुन ते सिम्मी कहिंदी मैं अपना सूट प्रेस कर लैनी आ वेख्या ते गरम प्रेस ते उहदा हाथ सड़ गई नहीं अजे चार दिन ही होए तैनू आई नू एडिया की उन्होंने बाहवा आकड़िया ही जे तेन एडा ही आ तो रात को फोन तो लगी रहा कर वैसे गुस्सा ना करो इदा के सूट तो मैं कभी लागियां नहीं दिते पर वीरे मेरी गल तो सुन नहीं नहीं गल गुल कोई नहीं सुनी तुम जाओ हम चाह चू बनाओ प्रौने वास्ते ना रोटी पानी का करो इंतजाम चल कुड़िए फड़ छे छे प्याज रखो आयो कटिए चल घर तो वधिया मिल गया अभी भावें करजा चुक के विआह किया तू तो सारी उम्र सौखी रहेगी ना करजा तु दसा नहीं मम जी कि मेरे विआह तो करजा चुकया वा कोई गल नहीं धीए घर कि पैसे होंगे फड़े धियां के विआह वास्ते थोड़ा बहुता तो करना ही पैंता वा तू ना टेंशन नहीं किसी गल की वो लथ जाना आपे कोई गल नहीं चलो ठीक है भाजी जो ता फोन आता ना मैं टेंशन हो जाती है चल छड़ तू इन गलों तू दस तेरी सस का सुभाग किदा का वा ठीक ही आ ठीक ही आ बड़ी ढिली जी बोलन दी की गल चार दिन दे विच हुण की पता लगदा किसे दे सुभा दा कौन किदां दा वा हुण चल गई ओ मां नूं कमरा विखाउण आहो नाले हुण चोलियां ते कर लैन रज के मम्मी तुसीं ना माड़ा मोटा ध्यान नाल बोलिया करो साडे घर कड़ा सूटां दा घट्टा आ तुसीं उहनां दे मूंह ते ही बेइज्जती करी जाण दे जे नहीं आ गया माणा हाथ कढ कढ के लड़ाई करन वास्ते किते सूट ते वेख लै 300-300 वाले सूट ही सूट भाएं 300 वाले होण भाएं 100 वाले होण ਘਰਾਂ ਦੇ ਵੀ ਕੋਈ ਤਾਂ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਵੇ ਮੁੰਡਿਆ ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਕਰ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਲੱਗ ਜੂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੰਗਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਮੈਨੂੰ ਰੰਗਾਂ ਦਾ ਮੰਮੀ ਕੀ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਇੰਨੇ ਮਹਿੰਗੇ ਸੂਟ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਤੇ ਆਪਣੀ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਡੀਸੀ ਨਾ ਜਾਂ ਥਾਣੇਦਾਰ ਨਾਲ ਵਿਆਹੁੰਦੇ ਪਰ ਵੇਖ ਵੀਰੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੇਰਾ ਸੂਟ ਤੇ ਵੇਖ ਲੈਂਦਾ ਮੈਂ ਵੀ ਹੁਣ ਸਹੁਰੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਸੱਸ ਕੀ ਕਹੇਗੀ ਵੀ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਸੂਟ ਲਿਆਂਗੇ ਇਹਨੂੰ ਮੜਾ ਕੇ ਤੇ ਲਾ ਲੈ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਇੱਕ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਸੂਟਾਂ ਪਿੱਛੇ ਤੂੰ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਵਧਾਈ ਜਾਣ ਦੀ ਆ ਜੇ ਨਹੀਂ ਕੁੜੀਏ ਕੱਟ ਕੱਟ ਤੂੰ ਪਿਆਜ ਇਹ ਤੇ ਜੋਰੂ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਆ ਇਹਨੇ ਸਾਡੀ ਥੋੜੀ ਸੁਣਨੀ ਆ ਇਹਨੇ ਉਹਦੀ ਸੁਣਨੀ ਆ ਮੰਮੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣਨ ਵਾਲੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆ ਉਹਨੂੰ 4 ਦਿਨ ਹੋਏ ਆ ਜੇ ਘਰ ਆਈ ਨੂੰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਮਿਆਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਤਲਵਾਰਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਵਾ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵਾਢੀ ਦੇਣਾ ਆ ਲੜਨ ਨੂੰ ਬਸ ਤਿਆਰ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਜੀ ਵੇਖਿਆ ਜ਼ਬਾਨ ਕਿੱਡੀ ਇਹਦੀ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਪਈ ਕੱਟ ਕੱਟ ਫਦਾਈਓ ਇਹ ਮੰਮੀ ਉਹੋ ਹੀ ਸਾਰੇ ਕੰਨ ਭਰਦੀ ਆ ਉਹੋ ਹੀ ਭਰਦੀ ਆ ਕਿ ਆਹੋ ਅੱਗੇ ਤੇ ਬਣੀ ਆ ਮੀਸ ਨਹੀਂ ਆ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਆ ਚਲਾਕ ਤੇ ਬਥੇਰੀ ਆ ਉਹਦੇ ਚੁੱਪ ਚ ਪੀਤੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਤੇਰੀ ਸੱਸ ਮੈਨੂੰ ਤੇਜ਼ ਹੀ ਲੱਗਦੀ ਆ ਉਹ ਮੰਮ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਛੱਡੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰ ਨਾ ਤਜਿੰਦਰ ਦਾ ਸੁਭਾਅ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਤੂੰ ਖੁਸ਼ ਵਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਵਾਂ ਹਾਂਜੀ ਰੱਬ ਖੁਸ਼-ਖੁਸ਼ ਹੀ ਰੱਖੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ ਸੰਦੀਪ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਘਰ ਬਾਹਰ ਲਟਾਤਾ ਤੇ ਉਧਰੋਂ ਤੇਰੀ ਸੱਸ ਨੂੰ ਸੂਟ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਆਏ ਚੱਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਮਨਦੀਪ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਆਉਂਦੀ ਤਾਂ ਇਹ 'ਚ ਸਾਡਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਆ ਨਾ ਹੀ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਰਜ਼ਾ ਵੀ ਚੁੱਕ ਲਿਆ ਪੂਰੀ ਵਾਹ ਲਾ ਤੀ ਆਪਣੀ ਫਿਰ ਵੀ ਜੇ ਅਗਲਾ ਬੰਦਾ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਇਹ 'ਚ ਸਾਡਾ ਕੀ ਕਸੂਰ ਆ ਸੰਦੀਪ ਬੈਠ ਯਾਰ ਹਾਂਜੀ ਗੁੱਸਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦਾ ਯਾਰ ਉਹ ਹੀ ਤੇਰੇ ਮੰਮੀ ਸਾਹਮਣੇ ਮੰਮੀ ਨੇ ਕਹਿ ਤਾ ਇਹਨਾਂ ਸੂਟਾਂ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਦਾ ਕੋਈ ਗੁੱਸਾ ਨਹੀਂ ਆ ਚੱਲ ਥੈਂਕ ਯੂ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚੀ ਕਿੰਨਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸੋਚਦੇ ਜੇ ਚੱਲ ਨਾਲੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਵੀ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਦਿਨ ਰਹਿ ਕੇ ਆਉਣਾ ਆ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਹਫ਼ਤਾ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤਾ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤਾ ਕਿੱਦਾਂ ਕੱਢੂੰਗਾ ਕਿਉਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਆਦਤ ਬਹੁਤ ਪੈ ਗਈ ਸੀਗੀ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਕੰਮ ਸੰਦੀਪ ਆ ਕਿੱਥੇ ਆ ਸੰਦੀਪ ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਆ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਸੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਚੱਲ ਮੈਂ ਆਪ ਕਰਦਾ ਹੈਗਾ ਪਰ ਵਿਆਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਰਦਾ ਅੱਛਾ ਚੱਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤਾ ਆਪੇ ਕਰ ਲਿਓ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਂਗ ਚਲੋ ਠੀਕ ਆ ਜੀ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤਾ ਮੈਂ ਆਪੇ ਕੰਮ ਕਰ ਲੂੰਗਾ ਫਿਰ ਠੀਕ ਹੈ ਚੱਲਿਆ ਨਾ ਬਾਹਰ ਮੰਮੀ ਨਹੀਂ ਵੇਟ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਹਾਂਜੀ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰੋ ਆਹ ਨਾ ਕੁਝ ਪੈਸੇ ਰੱਖ ਲਓ ਠੀਕ ਆ ਪਰ ਪੈਸੇ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨੇ ਆ ਯਾਰ ਰੱਖ ਲਓ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਆ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਦਾ ਹੀ ਮੂਡ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਆ ਚਲੋ ਠੀਕ ਆ ਚੱਲੀਏ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਬਾਹਰ ਚਲੋ ਆ ਜਾ ਚਲੋ ਚੰਗਾ ਜੀ ਚੰਗਾ ਵੀਰ
चलो चंगा भैन जी चंगा मासी जी मम्मी आला 100 रुपया सौदा सौदा मुक्या होना कोई लै अपने भरा फड़ा दे अपने अपना भी सौ पा के महीने का राशन लै आऊगा आला फड़ वीरे अपना भी सौ पा ली बैंक एफ डी करा ली शर्म तो नहीं आती बेचारे जो 100-100 दे गए जिन्ना उन्होंने को बनता ही दे गए है ना तुम तो उन्होंने निकी निकी गल तो मजाक उड़ाई जाते जे पहले सूटा वाली गल लैके बह गए हूँ जो 100 दे गए तो उन्होंने मजाक उड़ाई जा दी नहीं ना वीरे सू की शर्म सिखा दिया उन्होंने सिखा दे पहली बार कुड़ी के सहरे आने तो की 100-100 रुपये दे के जान दे नाले अं न्याणे आ नहीं न्याण वाली गल कि आ गई हूँ उन्होंने अजे विह के इन्ने पैसे लाए आ तो तुम 100-100 रुपया तो दिखन डे पे उन्होंने वो जो फल फ्रूट अंदर इन्ना लैके आए वो खा लो हाँ वो तू हाँ ही खा अही खा के आप फरना है मम्मी भाभी आप तो चल गई पेके छुट्टियां कट्टन अहीं जे इत्थे काम कर करके तो कमलियां हो जाने तो की करा हुण रवाज आए मम्मी तू कह नहीं सकती उन्होंने कि आपां कुड़ी नूं छेती लैण आवांगे ते आ तेरा भरा बोलन दवे तो तां ही बोलां ना मैं वो तो रसोई च साडियां जबानां बंद कर गया तो चल ठीक है फिर मैनूं की है नूंह तेरी चांबलनी है तू कहना की चाहुंदी आ कहना मैं की है मैं इहो कहना चाहुंदी आ हुण इदां करी उहनूं बहुते दिन उत्थे रहण ना दई तू की हुण चाहुंदी आ भी उह अज ही गई है तो हुण मैं अज ही मोड़ लिया उहनूं मैं ये नहीं चाहती मैं ये चाहनी हाँ ना तो अज लिया तो ना कल लियाई तो पर परसों जाके तो लै आ तेरा भरा मने तो फिर ही है ना वड्डा चौधरी कोई नहीं मेरे को हैगी एक स्कीम जे कह तो दसा हाँ दस मम्मी तू ना इदा करी मैं कल जानी हाँ सोहरे तो तू ना बीमार होके पै जाई तो पई ना हाए हाए करी जाई तो उठी ना कितने फिर की मेरा सोहरिया तो मैनू लिया नहीं सकता तो कम भी ना इतने सरदा नहीं आपे फिर फसिया जाके भाभी तो लियाऊगा गल तो तेरी 1,00,000 रुपए की है तू इदा कर अज ही बन ला समान तो आपे तेन जाके तो जी टी रोड तो चढ़ा आंदा बस से फिर ना तू बीमार होने का पूरा नाटक करी एन मंजे तो पई रही कितने उठी ना फिर ही तेरी कित जाके पूरी पैनी है ये गल दी ना तू परवाह ना कर बस तू मेरे सुट दे मैं आपे सामभ लाँगी मैं कहंगी 2 बारी प्रौने का फोन आ गया चल मम्मी मैं ना हूँ इदा करती हाँ मैं सवेर तड़के निकल जानी हाँ तो नाले जो भाभी के पेकियां वाला पर्पल सूट है ना मैनू वह भी दे चल चल दव जाके मैं समा के तो पावगी मम्मी जी मैं तो इतना रज के नींद पूरी करनी अपनी सहरे घर तो मैं सुख तो सवे बजे उठना पैंता तेन सुख तो क्या उठती हूँ पेकियां घर ही मजे आ जो मर्जी उठो कोई फिक्र नहीं फाका नहीं सहरिया घर फिर इदा जिम्मेवारियां चुकनिया पैदा धीए हाँ जी ये तो है मम्मी जी होर दसो ता जी लग गया जी मेरा कितने लगना वा मैं तो तेनों ही आवाजा मारती रही मैं तो तेरे भुलेखे पेते रेंगे भाई इतने कितने फिर होनी है मैं तो इन्ना चेता ही भुल जाता भी मैं ब्याहती है चलो कोई गल नहीं मम्मी जी हौली हौली जी लगना होना ना तो उदा उदास ना हो जो तुम हूँ उदास हो गए ना फिर मेरा भी मन दुखी हों वा रोवो ना हूँ तुम जो तुम रोवोगे तो फिर मैं भी रोना वा ए दुखी ना होवो हूँ ना धीए तू अपने घर खुशी खुशी रहो साडा तो इदा ही हूँ धियां भराइया ही होंदिया वा धियां कौन घर घर रख सकता वा ये तो है मम्मी जी मम्मी जी उदास नहीं होई ओहो मम्मी जी तुम की डे जे वे योजना गल्ला कर चारी 2-4 दिन रहन आई उन्हें खुशी खुशी रहन दो हाँ तो जा संदीप रोटी पानी का वेखो टाइम किन्ना हो गया ठीक है भाजी अज सवक्ते तैयार हो गया है अज जल्दी बुला लिया ही दफ्तर वाले ने नहीं नहीं मम्मी सिमी गल कह नहीं डे मैं जाना वा तुहानू पता कोई ड्यूटी चल के मुड़ के आना औखा हो जाता वा तो मैं चल जाते जाते छड़ दूंगा आहो पुत ये तो गल तेरी सही आ मुड़ के तो इतने कोई रिक्शा रुक्शा भी नहीं लभदा आहो उही है नाले समान समून भी आहो
मैं जाते जाते छड़ दूंगा उतो फिर सीधा मैं ड्यूटी चल जाऊंगा। चल ठीक है ना, नहीं नहीं सीधा ना जावी, तेरी मैं रोटी बना के रखा तो आके खा के फिर जावी। अच्छा अच्छा चलो ठीक है फिर माड़ा जहा फिर घर गेड़ा मार। आहो ठीक है। कुंडा नहीं लाउंदी हुण, झूठ तो बोलना ही पैना आ। इदां करदी आ मोटा सारा कंबल लै के ना विच वड़ जानी आ, आपे मेरा शरीर हो जूगा गर्म तो मुंडे नूं लगूगा मम्मी नूं बुखार बड़ा चढ़ गया, हुण इदां ही करदी आ। तक आया ही नहीं, किन्ना टाइम हो गया, उतो मैनू इन्नी गर्मी लगन दी आ। कितने गेट खड़किया ही लगता आ गया मुंडा, गेट ही मम्मी ने खुला ही छड्डा, कल्ले घर आ ते बंदा बंद करके रखे। मम्मी की हो गया वा, की गल हो गई है? वो तो की दसा, जो तुम गए ही ना मैं तो चक्कर आ गया तो मैं तो उत्थे कितने डिग गई बाहर ही, मेरे तो लक च सट लग गई आ। मम्मी तेरा तो मथे बड़ा तपन डिया, मैं लगता बुखार भी हो गया। तो मैं बड़ा बुखार हो गया, मैंने तो ठंडिया त्रेलियां आन दया। चलो उठो फिर आजो, मैं दवाई दवा लिया फिर जाना। ना ना पुत तू मैं घरों दवाई दे दे, मैं पानी का गिलास लिया। मम्मी इतना दवाई ना बिना सलाह तो नहीं खाई डॉक्टर की? नहीं नहीं पुत कोई नहीं, रिएक्शन कर जूगी शामा लै आवे। हूँ तू इदा कर काम ते जा, ਇਦਾਂ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਣ ਨੂੰ ਜੀ ਕਰਨਾ ਵਾ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤ ਤੂੰ ਚੱਲ ਜਾ ਕੰਮ ਤੇ। ਬੁਖਾਰ ਵੇਖੋ ਕਿੰਨਾ ਵਾ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੇ ਪੁੱਤ ਤੂੰ ਕੰਮ ਤੇ ਚੱਲ ਜਾ, ਸ਼ਾਮਾਂ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਦਵਾਈ ਲੈ ਆਵਾਂਗੇ। ਚੱਲ ਮੈਂ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੰਦਾ ਫਿਰ ਗੋਲੀ ਪੈਰਾਸੀਟਾਮੋਲ ਦੀ ਪਈ ਹੋਣੀ ਆ। ਆਹੋ ਪਾਣੀ ਦਾ ਗਲਾਸ ਵੀ ਲੈ ਆਈ ਦਵਾਈ। ਜੇ ਨਾ ਆਰਾਮ ਆਊਗਾ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਦਿਓ ਫਿਰ। ਠੀਕ ਆ। ਮੰਮੀ ਗੋਲੀ ਦੇ ਘਰ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਈ, ਖਤਮ ਹੋ ਗਈਆਂ ਸਾਰੀਆਂ। ਚੱਲ ਰਹਿਣ ਦੇ ਪੁੱਤ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦਾ ਗਲਾਸ ਹੀ ਦੇ ਦੇ। लक च सट लग गई आ। तू काम ते चल जा, जा। ते मम्मी रोटी ते बनाई नहीं होनी फिर मेरी। रोटी पुत कितों बनी आ, रोटी बनाने ते रसोई च बड़ी उत्थे ही पैर तिलक गया, उत्थे ही चक्कर आ के डिग गई आ। चल कोई गल नहीं मम्मी तू हुण रेस्ट कर ला, तो जे कोई लोड़ होगी तो मैनूं फोन कर दी फिर। ठीक आ चंगा। चल ठीक आ मैं चलिया फिर, मैं लेट होण डिया। ठीक है जा।